दुनिया के सबसे रेयर चॉकलेट्स का टेस्ट करते हैं। इस चॉकलेट के सिर्फ एक बार के लिए आपको $500 देने होंगे। चलो ट्राई करते हैं। इस चॉकलेट बार का प्राइस है $12। ये एक साल में सिर्फ 20,000 बनते हैं। इसका नंबर है 8785। बाकी हमने खा लिए। Cheers। बहुत डार्क। हाँ। मेरी नानी को पसंद आता। $15 का चॉकलेट हाईएस्ट ग्रेड कुलिनरी माचा से बना। $3 एक्स्ट्रा के लिए एक बेहतर रैपर मिलता है। वो ये मुझे क्या? लगा नहीं था इसका कलर ग्रीन होगा। ये कीड़े हैं क्या? Cheers। मैं बहुत कंफ्यूज्ड हूँ। हाँ। ये बिल्कुल चॉकलेट जैसा टेस्ट नहीं कर रहा। $16 का चॉकलेट बर्बन विस्की बैरल्स में कई महीनों तक एज किया गया। क्या इसे खा के मैं टल्ली हो जाऊंगा? Cheers। ये मेरा सबसे कम फेवरेट वाला है। हाँ, इसका फ्लेवर फील कर सकते हो जैसे किसी ने मुक्का मार दिया हो। $23 का चॉकलेट और इसे बनाया गया है ट्रांसलूसेंट कोको